हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ अनीता। आज हम बना रहे हैं डोनट्स। ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, बहुत ही टेस्टी। तो जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने एक कटोरी में दूध लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे 9 टेबल स्पून ये दूध का। एंड ये जो दूध है ना, ये बिल्कुल गर्म दूध है। ओके, मेक श्योर करिएगा कि आपका जो ये दूध हो, गर्म दूध हो, ताकि हम इसमें जब चीनी डालेंगे अच्छे से पिघल जाए। तो अब हम यहाँ पे ये हाफ़ टेबल स्पून का चम्मच है, इसका 2 हम यहाँ पे डाल देंगे इस तरह से। एंड अच्छे से इसको हिलाएंगे ताकि हमारा जो ये दूध है ना, बिल्कुल हल्का सा गर्म हो। ओके, क्योंकि ईस्ट के लिए हमें हल्का गर्म दूध चाहिए, ना कि ज़्यादा, नहीं तो ईस्ट मर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट ये होने लगा है, जैसे कि आप देख सकते हो। बस आपको अपनी उंगलियों के सहायता से इसको देखना है कि कितना गर्म है। ओके, तो अब मैं अपने उंगली की मदद से देखूंगी कि कितना गर्म है। तो बहुत ही हल्का गर्म है, हमें ऐसे ही चाहिए। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ ईस्ट। ये ड्राई एक्टिव ईस्ट है, तो आपको भी बहुत अच्छा क्वालिटी का ईस्ट जो है यूज़ करना है। ओके, तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें ये जो चम्मच है, ये हाफ़ टेबल स्पून का चम्मच है, बट वो पूरा मैंने नहीं डाला, आधा से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। ठीक है, तो या इस तरह से हम थोड़ा सा हिलाते हुए इसको 5 मिनट तक छोड़ देंगे। ओके, तो यहाँ पे हम इसको छोड़ देंगे। तो 5 मिनट बाद जो है, आप देखोगे ये जो है बिल्कुल फूल लेता है, इस तरह से ये चीनी खा लेता है। तो अगर आपका ईस्ट ना इस तरह नहीं फूला तो प्लीज़ आगे का प्रोसेस आपको नहीं करना है, आपका डोनट्स नहीं बनेगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ 1 और आधा कप मैदा। ओके, इस तरह से मैदा ले रही हूँ। एंड यहाँ पे अब मैं लूँगी मिल्क का पाउडर 4 टेबल स्पून, हाफ़ टेबल स्पून। ओके, ये हाफ़ टेबल स्पून का चम्मच है, 4 हाफ़ जो है टेबल स्पून का मिल्क का पाउडर। ठीक है, तो ये भी आपको डालना ही है, बहुत ही अच्छे बनेंगे, थोड़ा वाइट और होगा। एंड मैंने यहाँ पे लिए है हाफ़ टेबल स्पून, टी स्पून का नमक। ठीक है, हाफ़। ओके गाइस, ज़्यादा नमक नहीं होना चाहिए, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा बिल्कुल भी। तो अब यहाँ पे हमारा जो ईस्ट था, जो घोल हमने रेडी किया था ना, वो डाल देंगे। दूध और भी लगेगा, पहले हम इसको जो है मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, इस तरह से आराम आराम से करिए। ओके, तो इस तरह से मैं जिस तरह आपको बता रही हूँ ना, प्लीज़ आपको भी उसी तरह से फॉलो करना है। ठीक है, एंड ट्रस्ट में, एक बार ये आप डोनट्स खाओगे तो बहुत बार आपने घर में बनाओगे। तो अब मैं और 2 से 3 जो है टेबल स्पून का यहाँ पे दूध डाल रही हूँ। ओके, इस तरह से 2 हुआ है। ठीक है, और मैं डालूँगी इसमें, तो बस हम ना मेज़रमेंट करते हुए डाल रहे, और 3 मैं यहाँ पे डाल दूँगी। ओके, जैसे कि मैंने टोटल 5 डाला है, अभी 5 टेबल स्पून चम्मच दूध डाला है। ओके, अब ये जो दूध है ना, ये बिल्कुल हल्का हो चुका है। जो रूम टेम्परेचर में रहता है ना, वो दूध है, ना तो गर्म है, ना तो ठंडा है, ना ही हल्का गर्म है। और मेक श्योर करिएगा कि आप डायरेक्ट फ्रीज से निकाल के दूध नहीं डालेंगे। ओके, तो अब जैसे देख सकते हो, बिल्कुल स्टिकी है हमारा डो, बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। ओके, डोंट वरी, ये बाद में बिल्कुल सही डो बनेगा हमारा। तो इस तरह से जो है मसल के हम थोड़ा सा इसको जो है गूंदेंगे। थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि बहुत हाथ में चिपकेगा, थाली में चिपकेगा, बट इसको ऐसा ही होना चाहिए, तब जाके आपका डोनट्स बहुत सॉफ्ट जो है बनेंगे। ओके, तो हम इस तरह से इसको मसलते हुए थोड़ा थोड़ा हर जगह से जहाँ जहाँ लगा है वहाँ का भी जो है आटा हम ले लेंगे एक साथ। अब ऑलमोस्ट मैं ये कर रही हूँ ना, ऑलमोस्ट मुझे 3 से 4 मिनट हो गए। तो जिस तरह आप देख रहे हो ना, आपको भी वैसे ही करना है। ठीक है, इस तरह से 3 से 4 मिनट आराम से ये लग जाएगा। अब क्या करेंगे, हम इसमें डालेंगे ये आधा टेबल स्पून ये है चम्मच का घी, और 1 चम्मच और डालेंगे। टोटल 1.5 टेबल स्पून का हाफ़ है। ओके, ये वाला जो चम्मच है ना, एक्चुअली मैं बार बार आप लोग को बोल रही हूँ, ये हाफ़ टेबल स्पून है। ठीक है, तो ये 1.5 मैंने डाल दिया यहाँ पे। ठीक है, एंड मेक श्योर करिएगा कि आप घी ही डालें, तेल बिल्कुल नहीं डालना। एंड बटर भी काम चलेगा, फिर भी मैं आपको बोलूँगी घी डालिए। तो अब देखोगे, जैसे हमने घी डाल दिया ना, तो बिल्कुल ये देख सकते हो आप, इसका जो ग्लूटेन होता है ना मैदा में, उसको काटने लगता है। तो यहीं से हमारा जो है डोनट्स ना बड़े सॉफ्ट बनते हैं। ठीक है, इस तरह से अब आपको गूंदने में भी काफ़ी ईजी महसूस होगा।
एंड अच्छा से ये इसको हमें अब अच्छे से मसल के जो है गूंदना है। ओके, एंड जल्दी जल्दी नहीं करना, अच्छा से आपको इसको 5 मिनट तो गूंदना ही पड़ेगा, तब जाके आपका जो डो है बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, ना तो ज़्यादा सख्त बनेंगे ना तो बहुत ही गीला बनेंगे। ओके, बिल्कुल सॉफ्ट डो बनेगा हमारा, उसी से हमारा डोनट्स बड़ा ही अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। ओके, तो इस तरह से आप जिस तरह मैं दिखा रही हूँ ना, आपको भी वैसे ही करना है। ओके, वैसे आप इसको प्लेटफॉर्म में भी रख के कर सकते हो, लेकिन उसमें क्या होगा ना, थोड़ा सा जब हम दूध डालते हैं तब फिर गिरने का चांसेस होता है। नहीं तो आप इसी तरह से थोड़ा गोल बर्तन लेके भी कर सकते हो, या कोई भी पतीला जो भी आपके घर में थोड़ा बड़ा वाला है वही ले लीजिए। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे टक करके रख देंगे। ओके, साइड में। तो इसके लिए अब हम ढकना ज़रूरी है, हमारा डो को खाली नहीं छोड़ सकते। तो हम एक कटोरी या जो भी इसको ढक सके वो बर्तन लेंगे। इस तरह से मैंने जो लिया है, ये बॉल लिया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी और हर जगह इसको फैला दूँगी, ताकि जब हमारा ये डो फूल जाएगा तो हमें निकालने का टाइम सारा हमारा जो है बर्तन में ना चिपके, वो वेस्ट ना हो। ओके, इस तरह से अब मैं इसको क्या कर दूँगी, रख दूँगी गर्म जगह में, जैसे माइक्रोवेव के अंदर। तो आधा घंटा ही छोड़ना है। ओके गाइज, आधा घंटा इनफ है, ज़्यादा नहीं आपको फुलाना है इसको। एंड ज़्यादा फूलने से अच्छा होता है ऐसा कोई मतलब नहीं है, इसको इतना ही टाइम इनफ है, आधा घंटा के लिए। ठीक है, अब आप देख सकते हो ये बिल्कुल बहुत ही सॉफ्ट है, फ्लफ़ी हो चुका है, फूल चुका है, ऑलमोस्ट ट्रिपल हो चुका है जितना हमारा डो था। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ज़्यादा छेड़ेंगे नहीं, हिलाएंगे नहीं, मसलेंगे नहीं, बस अब हम हमारा प्लेटफॉर्म में सूखा मैदा डाल देंगे, ताकि ये चिपके नहीं ज़मीन में, मतलब प्लेटफॉर्म में। ओके, तो इस तरह से अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे बेलेंगे। ओके, एंड मेक श्योर करिएगा कि आप हल्के हाथ से बेलिएगा, मतलब बेलन को बहुत ज़्यादा प्रेस करने का ज़रूरत नहीं, हल्का हल्का करिए, अच्छा से ये जो है बेल जाएगा। फिर उसके बाद हम आराम से इसको कट करेंगे, है ना। तो या इस तरह से हम इसको जो है बेलेंगे, हल्के हाथ से आराम से, उल्टा पुल्टा जैसे भी आपको करना हो करके आराम से इसको, जैसे मैं कर रही हूँ, आपको करना है। एंड ये पतला नहीं बनेगा। ओके, ना ऐसा पूरी जैसा या रोटी चपाती जैसे नहीं बनेगा, आधा इंच मोटा रहेगा इसका जो आटा है। आप जैसे कि देख सकते हो, ये जो डो है इतना मोटा हमें चाहिए, बहुत ही पतला नहीं करना है, ऑलमोस्ट ये आधा इंच का जितना मोटा होगा। ठीक है, इस तरह से आप जैसे कि देख सकते हो। अब जस्ट हमें इसको क्या करना है ना, कट करना है, कट करके रख देंगे। और कट करने के लिए जो भी है आपके पास हो घर में, हम उसी को यूज़ करेंगे। अगर आपके पास डोनट्स कटर है, डेफिनेटली वो भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास है ये 2 ढक्कन, एक बड़ा एक छोटा। तो इस तरह से हम ना इसको बहुत अच्छे से जो है कट करेंगे, देखेंगे कि पूरा हो रहा है कि नहीं तो और एक बार करेंगे। ओके, जिस तरह से मैं कर रही हूँ, तो आपको भी आपको कितना बड़ा डोनट्स चाहिए उस हिसाब से भी कटिंग कर सकते हो, उस हिसाब से भी जो है ढक्कन इस्तेमाल कर सकते हो, क्या आपके घर में जो भी हो। तो इस तरह से हम ना इसको कट करेंगे। मेक श्योर करिएगा कि ये अच्छे से कट हो गया हो, नहीं तो जब हम इसको निकालेंगे ना एक्स्ट्रा पार्ट, तो क्या होता है ना, फिर हमारा डोनट्स का शेप बिगड़ सकता है। तो बस इस तरह से, एंड अब बीच में से भी इसको काट देंगे, एंड हमारा डोनट्स का जो है शेप हमें मिल जाएगा। ओके, इसी तरह से हमें जो बाकी बचे हुए हैं ना हमारे, ये वाला आटा डो जो बचा हुआ है, इसका भी हम डोनट्स ही बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, थाली में थोड़ा सा मैदा डाल रही हूँ और इसके ऊपर ये रख दूँगी, ताकि जब हम इसको निकालेंगे तो नीचे चिपके नहीं, निकालने में मुश्किल ना हो जाए। आपको तेल नहीं डालना है, कुछ नहीं। ओके, मैदा, सूखा मैदा ही डालना है। इस तरह से हम इसको अभी साइड में रख देंगे। एंड जो बाकी हमारा बचा हुआ है ना, हम उसका जो है डोनट्स बना लेंगे। तो मैंने क्या किया, इसमें से एक डोनट्स बनाया एंड 2 मैं बॉल डोनट्स बना रही हूँ। यस, इसके अंदर जब हम क्रीम फिल करेंगे ना, बड़ा टेस्टी लगता है, अच्छा भी लगता है। तो इस तरह से मेरा जो है टोटल डोनट्स है 5, 6, 7 बोल सकते हो, 7 डोनट्स बन गया। अब मैं इसको भी नीचे रख रही हूँ एंड थोड़ा सा सूखा मैदा नीचे रख दूँगी, ताकि जब मैं यहाँ से उठाऊँ तो मुश्किल ना हो जाए मुझे डोनट्स को लेने में। तो हम यहीं पे रख देंगे, क्योंकि फिर हम थाली में यूज़ करेंगे तो मुझे 2-3 थाली लग जाएगा। तो मैं नीचे प्लेटफॉर्म में ही इनको छोड़ दूँगी,
इस तरह से। एंड इसको हम ढक देंगे एक गीला कपड़ा से। मेक श्योर करिएगा कि गीला कपड़ा से ढक दे, आप खाली नहीं छोड़ सकते, नहीं तो ऊपर का जो परत है ना वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इस तरह छोड़ देंगे। तो वो हो रहा है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चॉकलेट तो मैंने छोटा छोटा करके रख दिया है, वो बाद में करेंगे। अब हम यहाँ पे क्रीम बनाएंगे, ठीक है। व्हिपिंग क्रीम लिया है मैंने, ये ऑलमोस्ट आधा कप के करीब है। इससे भी बहुत ज़्यादा क्रीम जो हमें मिल जाएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से हम जो है इसको बस हिलाना है एंड ये खुद ब खुद ऊपर आ जाएगा हैंड मिक्सर से। एंड मेक श्योर करिएगा कि जो आप व्हिपिंग क्रीम लोगे वो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का हो, तभी आपका व्हिपिंग क्रीम जो है बहुत ही अच्छा बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। ओके, तो या इस तरह से जो भी मेरे घर में था एक्चुअली मैं वही कर रही हूँ, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, आप सबको पता है कि हम कहीं जा नहीं सकते। तो जो भी मेरे घर में था मैं उसी से इस्तेमाल कर रही हूँ एंड यूज़ कर रही हूँ सामान। ओके, तो अब ये इस तरह दिखने लगा है 5 मिनट के बाद। अब मैं और थोड़ा सा 2 मिनट तक करा है मैंने, तो उसके बाद इस तरह है। अब बिल्कुल रेडी है। हमें क्या करना है, इसको उल्टा करके देखना है कि ये गिर तो नहीं रहा है। अगर नहीं गिर रहा है तो आपका जो है व्हिपिंग क्रीम बिल्कुल परफेक्ट बना है। अब हम क्या करेंगे, चॉकलेट को माइक्रोवेव में डाल के जो है इसको मेल्ट कर देंगे। एंड इसमें खाली चॉकलेट्स है, ओके, और कुछ भी मिक्स नहीं है, ये डार्क चॉकलेट है। ओके, इस तरह से मैं क्या करूँगी, इसको 1 मिनट बाद जो है निकाल के थोड़ा हिलाऊंगी। ओके, क्योंकि नहीं तो नीचे फिर ज़्यादा जल सकते हैं। फिर और 1 मिनट में इसको करूँगी, तो फिर निकाल के हिलाएंगे, हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एंड अब ज़रूरी नहीं है इसको और करने का, तो अच्छे से जैसे आप चम्मच से मिक्स करते रहोगे ये फिर मेल्ट होता रहेगा। इस तरह से आप देख सकते हो एक चॉकलेट का जो है सॉस टाइप बन चुका है ये। ओके, इस तरह से ये रेडी है, इसको हम साइड में रख देंगे। अब मैं क्या कर रही हूँ, तेल ले रही हूँ एक पैन में। एंड अब मैं देख रही हूँ जो डोनट्स का डो था वो डाला तो झट से ऊपर आया छोटा सा टुकड़ा। तो हमारा तेल जो है बिल्कुल रेडी है। एंड जैसे हम डोनट्स डालेंगे आप देख सकते हो डोनट्स नीचे नहीं जा रहे, बिल्कुल ऊपर ही तैर रहे। तो इसका मतलब है आपने जो डो बनाया है ना वो बहुत ही अच्छा बना है एंड परफेक्ट बना है, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हो विदिन ए सेकेंड ये ऊपर ही आ गया, ना ही नीचे गया है ना। एंड इसका जो है तेल ना मेक श्योर करिएगा कि ना ही ज़्यादा गर्म हो, ना ही बहुत हल्का हो, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है तेल का टेम्परेचर। तो इस तरह से हम धीरे धीरे इनको जो है इस तरह से उलट पुलट करते हुए हम इसको जो है फ्राई करेंगे, डीप फ्राई। ओके, इस तरह से। अगर आपको छाननी से मुश्किल हो रहा है उल्टा करना, तो आप क्या कर सकते हो ना, चम्मच का जो दूसरा साइड होता है ना, अपोजिट साइड, उससे भी आप इसको उल्टा पुल्टा कर सकते हो, या तो जो एक लकड़ी टाइप आपके पास हो उससे भी आप कर सकते हो इजीली। अगर इस तरह से आपको थोड़ा सा मुश्किल लगे तो जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरह से ये इस तरह से कर सकते हो। ओके, तो देख सकते हो डोनट्स बिल्कुल रेडी है। यही कलर मुझे अच्छा लगता है, ना ज़्यादा है ना कम है, बिल्कुल ये कलर मुझे चाहिए। तो ये रेडी है। इनको पकने में 3 मिनट्स लगे होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। ओके, तो ये हो गए। अब मैं जो है सॉरी, और डाल दे रही हूँ यहाँ पे 2 डोनट्स एंड बाकी 2 को मैं अलग कर पकाऊँगी जो गोल वाले हैं। ओके, एंड ट्रस्ट मी गाइज, ये जो डोनट्स है ना, जैसे आपने गरम गरम खा लिया ना तो आप एक में नहीं रुकोगे, ये मैं गारंटी देती हूँ। आपको मन करेगा कि और खाऊं, क्योंकि ये होते ही इतने सॉफ्ट एंड टेस्टी बहुत होते हैं ये वाले डोनट्स। तो डेफिनेटली आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए। ओके, एंड ये रहा एक डोनट जो कि मैं खाने वाली हूँ गरम गरम। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा जो है ये रेसेदार बना है एंड बहुत टेस्टी है गाइस। मैं कैसे बताऊँ, तो आपको ट्राई करना पड़ेगा। ओके, ट्राई करिए एंड मुझे कमेंट में बताइए। अब मैं हमारा जो गोल वाला था वो भी डोनट्स यहाँ पे डाल रही हूँ एंड इनको भी जो है अच्छे से धीरे धीरे उल्टा पुल्टा करके पकाना है। ओके, इस तरह से उलट पुलट करना है एंड पकाते रहना है। ये भी बहुत अच्छा लगता है। इसमें जो है मैं क्रीम डालने वाली हूँ, व्हिपिंग क्रीम। ओके, इस तरह से। तो ये भी ऑलमोस्ट होने ही वाले हैं, थोड़ा और बाकी है, इसके लिए टाइम है। तो बस अब ये भी आप देख सकते हो रेडी है बिल्कुल। अब इसको भी मैं जो है हटा लूँगी एंड ये जो डोनट्स हैं हमारे रेडी है। अब मैं क्या करूँगी, जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा मेरा क्रीम, चॉकलेट एंड डोनट्स। तो आपको जिस
हिसाब से इसको डेकोरेट करना है आप कर सकते हो, लेकिन मैं क्या कर रही हूँ, एक डोनट ले रही हूँ, इसको मैं पूरा बीच में से काट दूँगी, मतलब इसका मैं 2 टुकड़ा करूँगी। ओके, तो इसके अंदर में हमारा व्हिपिंग क्रीम है ना उसको फिल करूँगी। तो इस तरह से मैं कर रही हूँ। इवन आप चाहो तो पाइपिंग बैग से नोज़ल एक डाल के इसके अंदर भी फिल कर सकते हो, जैसे हम गोल वाले डोनट्स में करने वाले हो। जैसे आपको मर्जी हो आप वैसे ही कर सकते हो। इवन ये आप ऐसे ही खाओगे ना तो भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन क्या है ना, बच्चों को क्रीम चॉकलेट से सब बहुत अच्छे लगते हैं। तो डोनट्स तो रोज़ नहीं बनते, सम टाइम ही बनता है घर में। ओके, एंड मैंने तो काफ़ी टाइम बाद बनाया है। तो या एंड चलो इस तरह से हम 1 से 2 चम्मच या जितना आपको चाहिए आप डाल दो। लेकिन अभी एक्चुअली वो डोनट्स थोड़ा गर्म है, तो गर्म में हम नहीं डाल सकते, नहीं तो क्रीम जो है बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा। तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे चॉकलेट डाल रही हूँ तब तक इस तरह से। ओके, एंड हाथ में थोड़ा मेसी लगेगा, डोंट वरी, जब खाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो ये मैंने एक रेडी कर लिया है। अब जो हमारा डोनट्स है यहाँ पे मैं इस तरह से क्रीम को जो है डाल रही हूँ। ओके, आप जैसे कि देख सकते हो। एंड डोनट्स, ये वाला डोनट्स बिल्कुल अभी ठंडा हो गया है, तो ठंडा होना बहुत ज़रूरी है। ओके गाइज, नहीं तो हमारा क्रीम है ना पिघलने लग जाएगा, यहाँ पे रहेगा नहीं। तो ये भी डोनट्स हमारा बिल्कुल रेडी है, बहुत ही ज़्यादा यम है। ओके, इस तरह से बिल्कुल रेडी है। तो ये रहा मेरे डोनट्स, यानी जो गोल है मैंने जैसे कि पहले बताया था वैसे ही फिल किया है, लेकिन इसका वीडियो जो है मैं उठाना बिल्कुल ही भूल गई। ओके गाइस, तो सॉरी उसके लिए। बस आपने करना क्या है, एक पाइपिंग बैग लेना है एंड हमारा क्रीम भरना है एंड नोज़ल एक लेना है। बस इसके अंदर आपको प्रेस करते हुए भर लेना है जब तक ये इस तरह बाहर ना आए, तो इसके पूरे अंदर जो है क्रीम फिल हो जाते हैं। ओके, तो ये मेरा रेडी है। आई होप आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना प्लीज़, ये जो वीडियो है शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय।